नमस्कार दोस्तों, मैं पारसनाथ गुप्ता पीएनजी घरेलू ब्लॉग में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं एक ऐसी अचूक दवा जो लेकर आया हूं। लौंग लौंग एक ऐसी अचूक दवा है, इसका लाभ देखिए और इसका प्रयोग करिए। खांसी में ये बहुत अचूक दवा है। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ज़रूर पहुंचाइए और इस चैनल को इतना बड़ा बनाइए कि जिससे हर एक आदमी को हर एक रोगों से निदान मिल सके। ये देखिए, मैं एक लौंग से एक अचूक दवा आपके पास कैसे पेश करता हूँ, इसको देखिए। रोग है जो खांसी की बहुत एक रामबाण औषधि मैं आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि खांसी सर्दी में बहुत ज़्यादा जोर तोड़ से बच्चों की जैसे कुकुर खांसी होती है जो ठा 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 और उल्टी भी होने लगती है और दवा भी जल्दी आराम नहीं करता। इसके लिए मैं लौंग की एक अचूक दवा आपके सामने लेकर आया हूँ। इस औषधि का प्रयोग जरूर करिए आप और दिखाइए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचाएँ, जिससे हर एक को हमारी समस्या का लाभ। हम वीडियो वही बना के डालते हैं जो पहले हम सर्च करते हैं और सर्च करने पर बाद उस पर हमें लगभग ये समझ लीजिए कि 90 नहीं लगभग 100% जब उसका रिजल्ट निकलता है तभी मैं कोई वीडियो आपके पास डालता हूँ। आप देखते होंगे, क्योंकि मेरे पास कोई नाजायज़ वीडियो नहीं है, ना कोई नाजायज़ वक्त है। बहुत मैं समय निकाल के आपके पास ये अच्छी अच्छी वीडियो डालता हूँ। उसको शेयर करिए और लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भेजिए जिससे इसका लाभ उठा। तो ये देखिए लौंग को मैं कैसे बनाता हूँ और किस तरह बना के आपके सामने बताता हूँ कि किस तरह बना के आप बच्चों को भेजिए और बच्चों को मतलब पिलाइए खिलाइए और इसका लाभ उठाइए। तो मैं आपको ले चलता हूँ स्क्रीन को, लौंग को दिखाता हूँ और लौंग को कैसे बनाते हैं इसके बारे में मैं आपको दिखा। ये देखिए दोस्तों, ये मैं आपको लौंग दिखा रहा हूँ। लौंग आप करीब से देखिए और पहचानिए। लौंग हर एक आदमी के पास पर्याप्त मात्रा में हर एक किचन में पाया जाता है। इस लौंग को आप देखिए इस तरह, ये तवे पे देखिए, जैसे चूल्हे पे तवा चढ़ा लीजिए और इसको इस पे डाल लीजिए और डालने के बाद इसको भूनिए। इसको खूब अच्छी तरह भूनिए। ये देखिए दोस्तों, ये इसको खूब गर्म कर लीजिए। कम से कम 5 से 7 मिनट हल्के आंच पे भूनिए तवे पे। और भून के जब इसका रंग हल्का सफ़ेद होने लगेगा, जो लौंग ही इसका रंग है देखिए हल्का हल्का सफ़ेद होने लगा है। अब देखिए इसको मैं कैसे पीस के चूर्ण बनाता हूँ। दोस्तों अब देखिए मैं इसको कैसे पीस के चूर्ण बनाता हूँ। देखिए ये इसको रख लिया हूँ और इसके आप कोई भी सामान ले लीजिए और इसको ऐसे ऐसे पीसिए। जितने आप पीसोगे ये चूर्ण बनता जाएगा, एक बारीक चूर्ण। ये देखिए पीसते पीसते ये ऐसे चूर्ण बन जाएगा। चम्मच लाओ। ये देखो इतना बारीक चूर्ण। ये देखिए ऐसे चूर्ण आप बना लीजिए इसको। ये लौंग का चूर्ण बना लीजिए और इस चूर्ण को आप सुबह खाली पेट अपने बच्चों को देना है तो एक बड़ा चम्मच ले लीजिए, मीडियम जो चम्मच होता है उसका आधा चम्मच बच्चों को दीजिए। आधा चम्मच अगर बच्चों को दोगे सुबह दोपहर और शाम, और उसके साथ गर्म पानी 2 घूंट। ये ध्यान रखिए कि जब खांसी आए तो बच्चों को ठंडा पानी बिल्कुल मत दीजिए, गर्म पानी पिलाइए। और ये चूर्ण, इतना सा चूर्ण आप दीजिए खाए और गर्म पानी 2 घूंट पिलाए और इसके बाद इसका लाभ आप देखिए। अब दोस्तों जैसे मैंने आपको दिखाया कि चूर्ण को पीस के और आधा चम्मच आप बच्चों को पिला दीजिए और इसके साथ गर्म पानी का सेवन करिए। ठंड पानी बिल्कुल बंद कर दीजिए। 2 दिन में देखिए खांसी जड़ से कैसे उड़ जाती है धूल की तरह। ये एक अचूक खांसी की, सर्दी की खांसी की एक रामबाण औषधि आपके सामने लेकर आया हूँ। इसका प्रयोग जरूर कीजिए। इसी के साथ मैं वीडियो को बहुत लंबा नहीं करता, मैं अपनी बारी को यहीं पर विराम देता हूँ। और मैं ये आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि हमारा चैनल बिल्कुल नया है और बहुत बड़ा नहीं है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ज़रूर भेजिए और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करवाइए। इसी के साथ मैं पीएनजी घरेलू ब्लॉग में बस इतना ही और कुछ नहीं। मैं अब अपनी बातें को विराम देता हूँ।